Are you preparing for IIT JEE or NEET? Then give a boost to your preparation by subscribing Shakunthas and download your study material from www.shakunthas.com. Hello everyone. Welcome to Shakunthas. Anushka Desai. I'm a chemistry faculty here and I'm going to focus on the topics and the units that are extremely important. And I assure you that once the content is delivered by me, it helps you in creating a new concept, in helping to understand a new concept. Now, we all know that the selection process in JEE is going to change your life. And for that, you have to work very hard and smart. Focus on building the concept so that if JEE is going to ask you application-based question, you know how to analyze the question and start applying on the applications. So for that, you need a good quality content, a good quality lectures. And for that, I'm here for you. I'm Anushka. Welcome to Shakunthas. And we are going to deliver you the quality content for the JEE so that your brain start analyzing the problem. So let's get into the video. Two major things. First thing is how to motivate yourself to love the learning process. Remember the most famous thing, you don't remember the things that you learn. You always remember the things that you love. आप उस चीजों को कभी भी नहीं भूलोगे जिन चीजों को आपने प्यार से याद किया होगा, जिसको आपको आपको वो जो पसंद होगी. तो हमेशा उस जो चीज आपको जिस एग्जाम को क्रैक करना है, जस्ट be so motivated for that ki you are gonna crack it. You have to crack it. Be so determined. And the second thing we are going to talk about, the strategy for the exam. Kisi bhi exam ko clear karne ke liye sabse foremost kaam hota hai uske syllabus ka analysis. Uske syllabus ko dekho achhi tarah, dekho usme kya kya topics hain, usko hum kaise pad sakte hain, hamara kya tarika rahega, hame uske aage kya karna hoga, uska ek strategy dekho ki is topic ka itna percentage tha, iska itna tha. Ye nahi ki apne apne life ke 7-8 mains nikal diye aur uske baad aap dekh rahe ho are ye topic ka to kuch ek question hi nahi aana tha, isse to aadha question aana tha, isse तो मेरा 4 मार्क्स भी नहीं बन रहे थे. आईआईटी जेई का पेपर एक ऐसा पेपर है जिसको आप लाइटली नहीं ले सकते. अगर आप ये सोच लो कि मैं आईआईटी के पेपर में 4 मार्क्स को ऐसे ही समझ लूं, तो नो, 1 मार्क्स भी आपकी पोजीशन को इतना इधर उधर कर देगा. सो फर्स्ट थिंग वी आर गोना टॉक अबाउट व्हाट इज डिटरमिनेशन. आई एम सेइंग जस्ट लव द प्रोसेस, स्टार्ट लर्निंग योर प्रोसेस. सो वॉट इज डिटर्मिनेशन. आपके पास स्क्रीन पर एक इमेज होगी, मैरीकॉम की इमेज है, आपको दिख रही है. इसके बारे में हमें सबको पता है, शी इज अ फेमस एमेच्योर बॉक्सर. बट हमें ये नहीं पता कि ये यहाँ तक पहुंची कैसे है. ये मैं इसके बारे में एक ब्रीफ सी स्टोरी बता देती हूँ ताकि आपको थोड़ी सी डिटर्मिनेशन मिल जाए, थोड़ा सा फोकस मिल जाए, आपको भी पता लग जाए हार्डवर्क ऑलवेज पे. शी बिलोंग्स टू अ वेरी पुअर फैमिली. Her father was a farmer. She can't even afford to go to a neighbor city. But still, she is now a famous award-winning boxer. So she always working hard and hard. But she never gave up. The basic funda about the Mary Kom and the many successful persons are they never give up. They always work for their subject, for their part, for their job, or for their anything, because they know without being focused you can't achieve anything. So ab hamara paper hai JEE main ka, to ab hamare ko iske bare mein sochna hoga. Hame ye dekhna hoga ki hum isko kaise correctly approach kare. So before we get into the video, please be sure to like, share and subscribe for such an amazing content. Agar video achhi lage to share bhi kar dena. No. अब मेरे साथ बहुत सारे बच्चे मेरे पास पढ़ते हैं, मेरे से बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि मैम मेरे को केमिस्ट्री पसंद नहीं है, क्या मैं बिना केमिस्ट्री के जेई का पेपर निकाल सकता हूँ. मैम क्या मेरे को 11th नहीं पसंद, 12th के बेसिस पे मैं जेई का पेपर निकाल सकता हूँ, या फिर कौन सा चैप्टर छोड़ जाऊँ, कौन सा चैप्टर पकड़ लूँ, किसको कर लूँ, किसको ना करूँ. ये बहुत सारे डाउट्स होते हैं बच्चों के दिमाग में, जिसकी वजह से हमने ये वीडियो बनाई है. तो सबसे पहले
हम जानेंगे कि कौन सा चैप्टर इम्पोर्टेंट है, कहाँ पर ज्यादा फोकस करना है, कहाँ पर कम फोकस करना है। सो सबसे पहले आप अपने पेपर को एनालाइज करो। जो हमारा जेई का एग्जाम है, जो हमारा जेई का एग्जाम है वो बेसिकली ऐसा सा होता है, उसके अंदर अगर हम देखें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को तो उसके अंदर 30 क्वेश्चंस फिजिक्स के आते हैं, 30 ही केमिस्ट्री के आते हैं और 30 मैथ्स के आते हैं। 30 क्वेश्चन जो आते हैं वो मैथ्स के आते हैं, दैट कैरी 120 मार्क्स। और एक सब्जेक्ट के 20 एमसीक्यूज होते हैं एंड 10 एनएटी होते हैं। 20 एमसीक्यूज के 4 मार्क्स आपको करेक्ट के मिलते हैं एंड -1 फॉर इनकरेक्ट मिलते हैं, जबकि आपको न्यूमेरिकल के लिए भी देखना होता है। नाउ क्योंकि हमने यहाँ पर केमिस्ट्री की बात करनी है तो हम यहाँ पर केमिस्ट्री का एनालिसिस ही करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे, जो सबसे पहला क्वेश्चन होता है कि हमें 11th पे फोकस करना है या हमें 12th पे फोकस करना है। तो मैं सबसे पहले इसकी बात कर लूँ, 12th का सिलेबस आता है 53% और 11th का सिलेबस आता है 47%। लेकिन जो 12th का सिलेबस होता है उसमें हमारे पास वेटेज तो ज़्यादा है, उसके पास मोर वेटेज तो है, लेकिन उसमें एक दिक्कत है। और वो दिक्कत क्या है कि जो 11th है उसमें मोर बेसिक्स हैं। अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे, अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे तो आप आगे एडवांस लेवल पर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि एडवांस लेवल पर जाने के लिए आपको स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है। कभी कभी बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आता है, लेकिन क्योंकि हमारे बेसिक्स क्लियर नहीं होते हैं तो हमारे को नहीं हो पाता। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि 11th 12th की केमिस्ट्री के अंदर जो एक बच्चा ना कर सके। फिर एक क्वेश्चन और आता है कि केमिस्ट्री को ही छोड़ दो, बात ही खत्म कर देती हूँ। तो केमिस्ट्री को क्रैक करना जरूरी है, केमिस्ट्री को क्रैक करना जरूरी है, क्योंकि केमिस्ट्री के बिना शायद पेपर तो निकल जाएगा पर आईआईटी की वो वाली रैंक नहीं मिलेगी जो रैंक आपको चाहिए। सो नेक्स्ट होता है कि सबसे पहले की डिफिकल्टी लेवल क्या रहता है। 57% पेपर हमारा मीडियम होता है, जो कि काफ़ी अच्छा पार्ट है अगर आप देखें तो। 31% हमारा पेपर इजी होता है और 12% ही पेपर डिफिकल्ट है, जो हमारी नेगेटिव मार्किंग की साइड हमें लेके जाता है। तो हमारे पास जो इजी वाला पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो हम उसके ऊपर भी फोकस कर सकते हैं, हमारे को उस पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद एक और बात है कि हमारा एटीट्यूड क्या रहना चाहिए। एक क्वेश्चन और होता है कि हमारा एटीट्यूड क्या रहना चाहिए। तो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात है, आपको अपने ऊपर फेथ होना चाहिए। आपको अपने ऊपर बहुत ही ज़्यादा फेथ होना चाहिए कि अगर मुझे कोई चीज़ नहीं आती है तो वो मैं सीख लूँगा, क्योंकि चीज़ों को सीखना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। चीज़ें आती किसी को नहीं है, सब सीखते हैं। तो यू हैव टू बी वेरी वेरी कॉन्फिडेंट दैट मैं लर्न करने आया हूँ और मैं कुछ सीख कर ही जाऊँगा। सो लेट्स गेट कि सबसे पहले हम चैप्टर के एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि अब हम अपना प्लान कैसे डेवलप करें, सबसे पहले कि हम अपना प्लान को डेवलप कैसे करें, तो किसी भी क्वेश्चन को करना है तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मोनिटर करो कि किस साल में कितने क्वेश्चन आए, ठीक है। और अगर तुम्हारे को वो कंसेप्ट समझ आ रहा है तो ही, मतलब जैसे मैंने यहाँ पर बनाया है फिजिकल केमिस्ट्री के लिए, फिजिकल केमिस्ट्री के लिए मैंने बनाया है स्टोइकोमेट्री के, मैंने देखे 15, ये 15 सिंगल शिफ्ट में नहीं आए हैं, ये 15 थ्री शिफ्ट्स के क्वेश्चंस हैं, बट स्टोइकोमेट्री ने 15 लिया है 2016 में। तो और एटॉमिक की अगर हम बात करें, ये हमारे पास 2020 2021, देखो एक बार देखो तो 2019 में कभी थर्मो ने भी बोला है, कभी इक्विलिब्रियम ने भी बोला है,
तो इससे अगर आप देखो तो हर एक चैप्टर इम्पोर्टेंट है, ऐसे नहीं करना है। सिलेबस को मॉनिटर करना है, सिलेबस में सेलेक्ट करो कि कितना कितनी प्रोग्रेस हो रही है, कितना मेरे को समझ आ रहा है, सिलेबस को मैं आगे कैसे लेके जा सकता हूँ, कैसे समझ सकता हूँ। जैसे देखो एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें 5 to 8 questions 5 to 8 marks के ज्यादातर आते हैं। अगर हम स्टेट्स ऑफ मैटर की बात करें तो इसमें 1 marks का भी रह जाता है, कभी 5 तक भी चला जाता है। थर्मो की बात करें तो इसमें 6, 12, 9, 1, 1 का भी रहा है एक ईयर में, जो कि 2020 ही था। उसी तरह इक्विलिब्रियम की बात करें, उस तरह हमारे पास और चैप्टर है। अगर हम सॉलिड स्टेट की बात करें तो सॉलिड स्टेट के अंदर 2 सालों में तो कई बार पेपर में क्वेश्चन ही नहीं आया, लेकिन कभी कभी वो 7 मार्क्स का भी गया है। सॉल्यूशंस की बात करें तो कभी एक एक नंबर के ही क्वेश्चन थे, लेकिन एक बार वो 11 और 10 पे भी जा चुका है। अगर हम इलेक्ट्रो की बात करें तो एक बार एक क्वेश्चन भी नहीं आया, और एक बार 1-1 मार्क्स के क्वेश्चन आए, और एक बार 11 मार्क्स की इलेक्ट्रो आ गई, और 11 मार्क्स कम नहीं होते। उसी तरह अगर हम काइनेटिक्स की बात करें तो उसके अंदर 1 मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, और कुछ 9 और 10 के भी आ गए हैं, और सरफेस में भी ऐसा ही कुछ चल रहा है। तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि जी ये टॉपिक्स कर जाओ और इसके बाद आपका पेपर क्लियर हो जाएगा और वो ना करके जाओ, ऐसा नहीं हो सकता। किसी किसी पेपर में तो उस चैप्टर ने कितनी ज्यादा वेटेज ले ली, और किसी में उसने कुछ नहीं लिया। अगर आप ये सोच जाओ कि मेरा तो कुछ नहीं आता, मैं इलेक्ट्रो को छोड़ जाता हूँ, तो जिस ईयर में उसके 10 मार्क्स आए थे ना, तो आपकी रैंक वही चली गई। केमिस्ट्री के अंदर 10 मार्क्स तो आपके सीधे सीधे चले गए, तो नॉट पॉसिबल। सिमिलरली अगर हम बात करें इनऑर्गेनिक की, तो इनऑर्गेनिक के अंदर हमारा पीरियोडिक में भी देख लें तो कभी क्वेश्चन नहीं आया, तो एक बार 10 मार्क्स के क्वेश्चन आ गए, और 10 मार्क्स बहुत ज्यादा होते हैं। उसी तरह बॉन्डिंग में भी आपके 2 से लेकर 9 तक सभी मार्क्स क्वेश्चंस आए हैं, हाइड्रोजन के भी आए हैं, एस ब्लॉक के भी आए हैं, और पी ब्लॉक भी। पी ब्लॉक इनऑर्गेनिक में अच्छा खासा क्वेश्चन उठा लेता है। इनऑर्गेनिक के अंदर कोऑर्डिनेशन काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर आ जाता है, क्योंकि 20 मार्क्स तक गया है, 20 मार्क्स काफी ज्यादा हो जाते हैं। अगर हम नेक्स्ट बात करें हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, तो अल्कोहल्स और ईथर्स ने काफी ज्यादा वेटेज ली है हमारी, अल्कोहल्स और ईथर्स ने काफी ज्यादा वेटेज ले रखी है, और जीओसी ने भी काफी ज्यादा वेटेज हमारी ले रखी है। तो अब हमारा सिलेबस एनालिसिस हो गया। सिलेबस कर रहे हो तो सिलेबस में इस फोकस को हमेशा ध्यान रखो, कितना सिलेबस हो गया, कब हो गया, कैसे हो गया, मैंने कितने टॉपिक कर लिए। टॉपिक के क्वेश्चंस करो सबसे पहले, कुछ भी करो टॉपिक करो। टॉपिक करने के बाद टॉपिक के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो कि मैंने उस टॉपिक के कैसे कैसे क्वेश्चंस कर लिए। अगर क्वेश्चंस निकल रहे हैं तो ठीक, अगर क्वेश्चंस नहीं निकल रहे तो समझ लो आपको टॉपिक नहीं आया, वापस टॉपिक पे चले जाओ। क्वेश्चंस निकल रहे हैं तो डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस करो, एक टाइप ऑफ क्वेश्चंस पे कभी भी मत अटको, डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस करो। जब आपके एक पर्टिकुलर डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस हो गए, याद रखना एक तरह के क्वेश्चन के पीछे नहीं पढ़ना। अगर आप एक तरह के क्वेश्चन के पीछे पढ़ रहे हो तो यू आर वर्किंग हार्ड, यू हैव टू वर्क स्मार्ट। किसी भी पेपर को निकालने के लिए वर्क स्मार्ट नॉट हार्ड। ओके, सो एक और क्वेश्चन, अगर हम स्ट्रैटेजी की बात करें तो सबसे पहले हमारे को चैप्टर को कैसे फिनिश करना है। सबसे पहले तो अपना कंटेंट पढ़ो, कंटेंट देखो, गुड कंटेंट देखो, ऑथेंटिक कंटेंट देखो, जिसके बाद आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, जिसके बाद आपका एक कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाए, ठीक है। उसके बाद आपको सबसे इम्पोर्टेंट बुक जो है वो है एनसीईआरटी। ये समझ लो अगर एनसीईआरटी नहीं करी तो कुछ नहीं किया। एनसीईआरटी इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट बुक, सबसे इम्पोर्टेंट बुक जो है वो एनसीईआरटी है। एनसीईआरटी के बिना क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे। अगर 6 बुक्स एक टाइम पे उठा के बैठ गए, अगर 6 बुक्स उठा के बैठ गए तो कुछ नहीं होना। हमेशा याद रखना किसी भी पेपर को क्लियर करने के लिए एनसीईआरटी इज मस्ट। उसके बाद चैप्टर की ट्रेजेक्ट्री बनाओ, उसको कैसे करना है वो देखो। उसके बाद आता है कि आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कैसे करने हैं। उसके कोई भी एक ऑब्जेक्टिव बुक उठा लो अपनी मसन की। अगर मैं सजेशन दू तो मैं जैसे जैसे टॉपिक करवाऊंगी तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपके सजेशन दे दूंगी। फिजिकल के हिसाब से फिजिकल की, इनऑर्गेनिक के हिसाब से इनऑर्गेनिक की, और ऑर्गेनिक के हिसाब से। उसके बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज होती है वो होते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बिना कुछ भी आज तक नहीं हुआ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जरूर करना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने के बाद आपको करने हैं एमसीक्यूज।
एमसीक्यूज, टेस्ट पेपर्स की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आखिर में आपको टेस्ट ही देना है। अगर टेस्ट नहीं दिया तो आपको कुछ नहीं आएगा। आखिर में हमारा जो मेन मोटिव है, दैट इज टेस्ट। ठीक है, अगर अच्छा टेस्ट हुआ है तो भी डोंट बी सो ओवर कॉन्फिडेंट कि भैया मेरे को तो सब आ गया। नहीं, आपको सब नहीं आया। सब किसी को कुछ नहीं आता है, सबको सब नहीं आता है। अगर आपको आ गया तो ठीक है, वो टॉपिक प्रिपेयर हो गया होगा। उसके बाद हमेशा एक बात याद रखना, टू प्रिपेयर शॉर्ट नोट्स, क्योंकि शॉर्ट नोट्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात कवर करते हैं। शॉर्ट नोट्स क्या है? चैप्टर पढ़ लिया, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया, उसके बाद एक शॉर्ट से नोट्स बना लो, ओनली 2 पेजेस के, क्योंकि बारी बारी आप अपने नोट्स नहीं उठाएंगे। आपको एक छोटे पेजेस का उसका एक समरी, एक ब्रीफ चाहिए जो आप रिवाइज करते रहें, क्योंकि रिविजन इज मस्ट। ठीक है, उसके बाद प्रैक्टिस कर लो। ठीक है, उसके बाद टेस्ट हो गया, और अगर आपका टेस्ट अच्छा नहीं हुआ, डोंट फील डिजेक्टेड। उस चैप्टर को दोबारा करो, उसके कॉन्सेप्ट्स पे दोबारा ध्यान दो, क्योंकि बात कॉन्सेप्ट बिल्ड करने की है, बात पीछे पढ़ने की या रट्टा मारने की नहीं है, बात कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने की। ठीक है, सो वर्क स्मार्टली नॉट हार्ड। नाउ क्वेश्चन इज, व्हाट वी आर लुकिंग फॉरवर्ड। सो नाउ दिस इज ऑल फॉर टुडे। We are going for the forward to different questions, different section, important, strong topics. हम यहाँ पर छोटे छोटे टॉपिक्स पढ़ाए प्रोवाइड करेंगे आपको, जो कि डिफरेंट डिफरेंट होंगे, और दैट आर गोइंग टू हेल्प यू टू बिल्ड अ कॉन्सेप्ट। एक नया कॉन्सेप्ट बिल्ड करेगा आपका, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कराए जाएंगे उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड। ओके, सो नाउ दिस इज ऑल फॉर द टूडे। This was just a first introduction. We will help in each step of the way. Just remember, first step to crack JEE is to be determined and build your concept. Thank you so much. Do like, share, and subscribe for the quality content. Well, this is from Anushka from Shantanu. Thank you.